हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल गेमिंग टेक। और मैं हूं जीटी। आपके साथ आज बात करने वाला हूं एक बजट मिड रेंज वाला पीसी के बारे में, जो कि हाल फिलहाल में मैंने असेंबल किया है। उसके बारे में आज सारा बात होगा। इसमें क्या क्या कंपोनेंट्स इस्तेमाल किए गए हैं, कैसा कैसा फीडबैक आपको मिलेगा, कैसा कैसा गेमिंग परफॉर्मेंस मिलेगा, सब आपको पता चल जाएगा इस वीडियो से। तो आप इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिए, क्योंकि आपको ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लगने वाला है और बहुत कुछ जानने को मिलेगा इस वीडियो से। जो मिड रेंज वाला पीसी है, जिसका बजट 30 से 40,000 तक है, वो ये पीसी बिल्ड देख सकते हैं और इसके साथ जा भी सकते हैं। तो ये बजट जो पीसी है हमने बनाई है पिछले हफ्ते ही, तो इसका प्राइस कुछ ज़्यादा चेंज अभी नहीं हुआ है, तो आप इसको देख सकते हैं। इसमें हम जो कैबिनेट यूज़ करने वाले हैं वो एक बजट कैबिनेट है, जो कि एक कॉर्सर का स्पेको 1। इसमें आपको ज़्यादा स्पेस मिल जाएगा, दिखने में भी डिसेंट है, मतलब आपका गेमिंग का जो लुक चाहिए वो दे देगा। इसके साथ एक एलईडी फैन है। इसके साथ आपको मिल जाएगा एक बड़ा सा स्पेस, जिसमें हम कोई से भी ग्राफिक्स कार्ड अच्छे से फिट हो जाएगा आपका। इसके बाद जो असली कंपोनेंट है उसके बारे में बात कर लेते हैं, जो कि है हमारा मदरबोर्ड है हमारा गीगाबाइट का B360M DS सीरीज वाला मदरबोर्ड। ये हम इस्तेमाल करने वाले हैं इस सेटअप के साथ। इसमें आपको RGB लाइटिंग का सपोर्ट मिल जाएगा, जो RGB स्ट्रिप आता है उसको सपोर्ट करता है 1 to 7 कलर्स तक। इसको आप RGB फ्यूजन वाला जो गीगाबाइट का सॉफ्टवेयर है उसके साथ आपको ये कंट्रोल करना पड़ेगा। ये मदरबोर्ड इंटेल का 8-9 जनरेशन सपोर्ट लेता है, i3 i5 वाला। कोई सा भी बजट पीसी अगर बिल्ड कर रहा है, इस मदरबोर्ड के साथ आप जा सकते हैं इंटेल वाले। इसके बाद हम प्रोसेसर की बात करते हैं। प्रोसेसर के तौर पे हम इस्तेमाल करने वाले हैं i5 का 9 जनरेशन 9400F। इसके साथ डिस्क्रीट ग्राफिक्स कार्ड रिक्वायर्ड है, यहाँ पर लिखा है, आप देख सकते हैं। मतलब इसके साथ ग्राफिक्स कार्ड चाहिए ही चाहिए। मतलब इसके साथ कोई GPU नहीं आता है इंटीग्रेटेड, ये CPU है खाली GPU के लिए। इंटेल का कोई भी HD ग्राफिक्स आपको नहीं मिलेगा, HD ग्राफिक्स का सपोर्ट भी नहीं मिलेगा। आपको ग्राफिक्स कार्ड इसके साथ लेना ही लेना है डिस्प्ले के लिए, नहीं तो डिस्प्ले नहीं आएगा। इसके बाद हम रैम की बात कर लेते हैं। रैम आप देख सकते हैं कि ये कॉर्सर का 8GB DDR4 3000 MHz वाला रैम है, जो कि वेंजेंस LPX। ये रैम के साथ जा सकते हैं। इसका 8GB का वर्जन आता है, 16GB का आ सकते हैं, जो जिसका बजट जैसा हो। 8GB का 2 स्टिकर अगर लगाए गए तो उसका परफॉर्मेंस ज़्यादा मिलेगा आपको। इसके बाद हम PSU की बात कर लेते हैं, जो कि हमारा पावर सप्लाइंग यूनिट है। ये है VS450 कॉर्सर का ही। इसमें से इतना पावर आपको मिल जाएगा, इस बजट पीसी रन हो पाएगा। मतलब आपको ये बजट पीसी रन होने के लिए जितना पावर चाहिए आपको इससे मिल जाएगा, मतलब इस PSU से मिल जाएगा। आपको इसके साथ ग्राफिक्स कार्ड लगाना है तो भी आप जा सकते हैं। इसके साथ ग्राफिक्स कार्ड कोई सा भी लीजिए आप, 1060, 1650, 1660, इस PSU से आपका पावर आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। हम जो SSD यूज़ करने वाले हैं वो किंगस्टोन का 120GB का जो SSD है सॉलिड स्टेट टाइप, वो इस्तेमाल करने वाले। उसमें हम विंडोज़ डालेंगे ताकि विंडोज़ का बूट टाइम थोड़ा कम हो, और कोई भी अगर गेम हम खेलना चाहेंगे तो उस पर रख के एक एक गेम हम रन करवा सकते हैं। HDD के तरफ हम इस्तेमाल करने वाले हैं जो C8 का 12 कूडा ड्राइव आता है, उसका 500GB का वर्जन। आप 1 TB 2 TB ले सकते हैं इसके साथ। और ग्राफिक्स कार्ड की रिक्वायरमेंट अभी हमें थी, लेकिन हमारा जो बजट उस एक्सीड हो रहा था, इसकी वजह से जो दुकानदार थे वो 610 वाला जो ग्राफिक्स कार्ड है, बहुत पुराना 2GB का DDR3 वाला, वो मुझे फ्री में इस्तेमाल करने के लिए दिया है अभी, क्योंकि उसका ग्राफिक्स नहीं आता ग्राफिक्स कार्ड के सिवा। अभी जब ग्राफिक्स कार्ड हम खरीदेंगे तो उसके साथ हम इसको वापस कर देंगे और नया वाला ले लेंगे। मॉनिटर आप देख सकते हैं डेल का LED मॉनिटर है, बहुत पुराना वाला है, पहले से ही था, इसको हम इस्तेमाल करने वाले हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये हमारा मॉनिटर हो गया, जो डेल का एक LED मॉनिटर है, बहुत पुराना वाला है। ये देख सकते हैं ये हमारा कैबिनेट है, जो कि एक रेड LED फैन के साथ आता है। ये बहुत दिखने में अच्छा लगता है। ये कॉर्सर क्या है, हम जो UPS इस्तेमाल करते हैं इसके साथ, वो APC का है, और राउटर जो है D-Link का है। स्पीकर के तौर पर हम इस्तेमाल करने वाले हैं लॉजिटेक का X50 ब्लूटूथ स्पीकर। ये एक ब्लूटूथ स्पीकर है, लेकिन हम इसको ऑक्स केबल के मदद से इस्तेमाल करने वाले हैं। लॉजिटेक का माउस इसके साथ हम वायरलेस वाला इस्तेमाल करने वाले हैं। ये देख लीजिए हमारा पूरा सेटअप।
ये देख लीजिए, ये हमारा मदरबोर्ड है और इस पे इंटेल का जो i5 है 9400F 9 जनरेशन वाला प्रोसेसर लगा हुआ है। इंटेल का फ़ैन आप देख सकते हैं इसके साथ। और नीचे ये वाला है हमारा ग्राफिक्स कार्ड जो कि है GT 610 2GB DDR3 वाला, बहुत पुराना वाला ये ग्राफिक्स कार्ड है। ये देख लीजिए, ये हमारा PSU है जो कॉर्सर का VS450 है। ये आप देख सकते हैं कि जो कैबिनेट है अंदर से कैसा लगता है, कैसा दिखता है। अगर आप चाहे ये पीसी खरीदना और ये कंपोनेंट खरीदना तो इसका जो बेस्ट बाय लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन से आपको सारे बेस्ट बाय लिंक जो कि अभी बेस्ट प्राइस में आता है, आप जब वीडियो देखेंगे उसके हिसाब से जब बेस्ट प्राइस में आता है उसका लिंक मैं डलवा दूंगा उसमें। और कोई सा भी आपको सवाल पूछना है मेरे से कि कौन सा वाला मदरबोर्ड आपको खरीदना है, कौन से वाले प्रोसेसर के साथ वो जाएगा, सही से बैठेगा कि नहीं, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हैं। अगर चैनल में नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारे चैनल में गेमिंग वीडियोस आते हैं जो कि गेम प्ले होता है। अभी टॉम राइडर का जो शैडो ऑफ द टॉम राइडर है उसका गेम प्ले चल रहा है, तो आपको अगर अच्छा लगे तो उसको भी लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको फ्यूचर में ऐसी पीसी बिल्ड यहाँ पर देखने को मिलेगा और बहुत सारा टेक रिलेटेड वीडियो यहाँ पर देखने को मिलेगा। हम गेमिंग जो नया नया टाइटल्स आते हैं उसका गेम प्ले भी करते हैं, वो भी आप देखिएगा। जो अच्छा लगेगा आप लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो उसको आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, मैं हर एक का कमेंट का रिप्लाई करता हूँ। थोड़ा टाइम लगता है लेकिन करता ज़रूर हूँ। और अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा वीडियो को। और गेमिंग टाइटल्स का जो नया नया गेम आने वाले उसका गेम प्ले भी हम डालेंगे। इसके साथ वो टेक रिलेटेड जो वीडियोज़ है वो भी मिल जाएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।